Good morning, everyone. In inverse trigonometry, we were discussing few questions based on the formulas. So today is probably the last class for considering few more questions based on inverse trigonometry. So let's begin. Write the following in the simplest form. So let's say this is y is equal to cot inverse. I already have given you one substitution table. Just by looking at 1 plus x square, we need the substitution tan theta, or cot theta will also work, but let's prefer to use tan theta. Put x equal to tan theta. So in fact, this will give us theta as tan inverse x, and the function, this y, will become cot inverse of, instead of x, replace tan theta. And of course, there is a reason why tan theta is working. This is under the root secant square theta, and root secant square theta will give us secant theta. Now change this into sine and cos. This is a usual method which one should understand and follow. Take the LCM. And now it's your grade 11th understanding of trigonometric formulas. Simplify some formula. Think about this. I can write 1 minus sine theta as 1 minus sine theta is cos pi by 2 minus theta, and cos theta is sine 90 minus theta. This is grade 10th class concept only. Sine ko likh diya cos 90 minus theta, and cos is sine 90 minus theta. Reason, recall the formulas. 1 minus cos x hota hai, 2 sin square x by 2, and sin x half angle is 2 sin x by 2 cos x by 2. If these formulas are not learned, it will be difficult to proceed. So all the formulas which you have studied in grade 11th, we are going to make use of them. Remember that. So in this formula, replace x by pi by 2 minus theta. So that will become 2 sine square x by 2. Is angle ka half ho jayega. Aur iska half ye hota hai. What about denominator? Sin pi by 2 minus theta. In this formula of sin x, aap x ko replace kar do pi by 2 minus theta se, both the sides. So this will become 2 sin x by 2. X by 2 ka matlab half of this angle, and then cos x by 2. The most important, and rather I would say challenging, step of this question. Uske baad to ye bahut simple hai. What will happen? 2 se 2 cancel, 1 sin se sin cancel. We left with sin by cos with the same angle.
So that would be tan pi by 4 minus theta by 2. अब बाहर cot inverse है, इसीलिए मैं इस tan को क्या लिख दूंगा, cot ऑफ 90 माइनस थीटा। नोट केयरफुली दिस स्टेप ऑल्सो, tan को यूज कर दिया, cot 90 माइनस थीटा, लॉजिकल कैंसिलेशन ऑफ कॉट एंड वी लेफ्ट विद दिस विच सिंप्लीफाइज टू पाई बाय 4 प्लस थीटा बाय 2। एंड फाइनली थीटा कितना था, टैन इनवर्स एक्स, तो थीटा की जगह लिख दिया टैन इनवर्स एक्स, विच इज योअर रिक्वायर्ड आंसर इन द सिंपलेस्ट फॉर्म। सो चेक आउट दिस स्टेप्स, वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप्स आर इन्वॉल्व। Any doubt to anyone? Check out this question. Based on the last question only, look at the term cos theta or 1 plus, जैसे cos x है और 1 plus sin x, पिछले क्वेश्चन में भी कुछ कुछ सिमिलर रहा था, 1 माइनस साइन और कॉस रहा था, सो आइडिया इज एग्जैक्टली सिमिलर। क्या करेंगे हम यहां पर, कंसीडर एलएचएस, देयर इज द ऑल्टरनेटिव मेथड आल्सो, बट आई विल यूज अ सिंपल अप्रोच द वे आई हैव सॉल्व द लास्ट क्वेश्चन। इस कॉस को लिख दिया साइन 90 माइनस एक्स, और यहां इस साइन को लिख दिया कॉस 90 माइनस एक्स। नाउ आई कैन अप्लाई डायरेक्ट फॉर्मूला, ऊपर बनेगा साइन थीटा का हाफ एंगल, 2 sin θ/2 इंटू कॉस थीटा बाय 2, ये एंगल का हाफ हुआ है। और नीचे कौन सा फॉर्मूला बन गया, 1 plus cos θ विच इज 2 cos²θ/2। तो ये फॉर्मूला यूज किया इन द डिनोमिनेटर, 2 cos²θ/2 एंगल का हाफ, एंड फॉलो द यूजुअल मेथड, 2 से 2 कैंसल, कॉस से कॉस कैंसल, और बचेगा सिर्फ टैन ऑफ दिस। लॉजिकल कैंसिलेशन वुड गिव योर रिक्वायर्ड आंसर। सो हार्डली 3 स्टेप्स वर देयर इन दिस क्वेश्चन। Alternatively, I am just giving you the hint which you can complete in your homework. First step, you can write cos x as cos²x/2 minus sin²x/2. कौन सा फॉर्मूला सोचा, cos²θ होता है cos²θ माइनस sin²θ, तो उसका हाफ एंगल लगा दिया, और नीचे इस 1 को लिखा cos²x/2 प्लस sin²x/2, इस sin x को लिख दिया
टू साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू। दिस इज द ऑल्टरनेटिव मेथड। न्यूमरेटर इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, फैक्टराइज किया। इफ यू नोट केयरफुली, डिनोमिनेटर एक्चुअली ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी बन गया, विच इज ए प्लस बी का होल स्क्वायर। वन ऑफ द फैक्टर विल कैंसल्ड आउट, और फिर सोचना डिवाइडिंग बाय कॉस एक्स बाय टू से चेंज इन टर्म्स ऑफ टैन। सो दिस इज प्रोबेबली अ क्वाइट लेंथियर अप्रोच, इसीलिए आई प्रेफर द फर्स्ट अप्रोच। दोज हु थिंक दे आर कंफर्टेबल विद दिस ऑल्टरनेटिव, नो प्रॉब्लम। चेक आउट दिस क्वेश्चन। यू आर टू प्रूव दिस एक्सप्रेशन इक्वल टू एक्स बाय टू फॉर ऑल एक्स बिलोंग्स टू 0 टू पाई बाय 4। कंसिडर एल एच एस। वन ऑफ द पॉसिबल अप्रोच कुड बी रैशनलाइजेशन, विच आई एम नॉट यूजिंग अगेन। ऑल्टरनेटिवली यू कैन ट्राई आउट इन योर होमवर्क। चेक दिस आउट, टू सॉल्व दिस एक्सप्रेशन लेट मी कंसिडर वन प्लस साइन एक्स सेपरेटली एंड सिमिलरली वन माइनस साइन एक्स सेपरेटली। वन प्लस साइन एक्स, इन द लास्ट क्वेश्चन वी डिड वन को लिखा कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू प्लस साइन स्क्वायर एक्स बाय टू, और इस साइन एक्स को लिख दिया टू साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू, सो दैट दिस विल बिकम कॉस एक्स बाय टू प्लस साइन एक्स बाय टू का होल स्क्वायर। ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी वाली फॉर्म आ गई थी। सिमिलरली द सेकेंड एक्सप्रेशन विल बी, बस यहां फर्क आया बीच में नेगेटिव साइन, कॉस एक्स बाय टू माइनस साइन एक्स बाय टू का होल स्क्वायर। यूज दिस ओवर हेयर, चेक करो यहां रूट लगा हुआ है, तो स्क्वायर रूट ऑफ क्या बनकर आ रहा है, कॉस एक्स बाय टू प्लस साइन एक्स बाय टू होल स्क्वायर। सिमिलरली ओवर हेयर और सिमिलरली ओवर हेयर, दैट वुड गिव अस कॉट इनवर्स ऑफ रूट एंड स्क्वायर लॉजिकल कैंसल, और इधर आ जाएगा सेकेंड टर्म ये वाली कॉस एक्स बाय टू माइनस साइन एक्स बाय टू। और बाहर माइनस था इसीलिए साइन विल गेट changed and it will become sin cancel, यहां cos cancel, 2 cos x by 2 upon 2 sin x by 2, 2 से 2 cancel, cos upon sin हो गया cos
cot and this is equal to x by 2, which is your required RHS, which completes this proof. But still, note carefully, answer aa chuka hai, no need to worry. What is the role of this condition here? I haven't talked about that, but do remember, maine jab ye term thi yahan wali, ye, look carefully, this is a very conceptual thing. This term, this is not always equal to cos x by 2 plus sin x by 2. या माइनस वाली टर्म अगर मैं मान लो कंसीडर कर लेता, चलो फॉर अ सेक ऑफ सिंपलिसिटी या माइनस वाली ले रहा हूं, तो दिस इज नॉट ओनली दिस, आंसर विल बी मॉड ऑफ दिस. तो कंसेप्चुअली देयर शुड बी अ मॉडुलस साइन एवरीवेयर इन ऑल दिस फोर टर्म्स लाइक दिस, जो हमने एक्चुअल में इग्नोर किया था. बोर्ड में भी मार्क्स मिल रहे हैं, बट आई विल कंसिडर अ वेरी सिमिलर क्वेश्चन जो 2017 में आई सपोज आया था, और उसके अंदर कंडीशन डिफरेंट थी हल्की सी, और उसकी वजह से आंसर टोटली वेरी करता है. तो कंडीशंस इन जनरल वी आर इग्नोरिंग, बट कई बार बोर्ड में ऐसा सिचुएशन रही है कि हॉट्स में अगर रखना है तो वो कंसेप्ट बेस्ड कर दिया जाता है. तो नोट केयरफुली दिस कंसेप्ट ओवर हेयर. तो यहां पर एक्चुअल में ये मॉड आता है. अब हमें क्या गिवन था, x बिलोंग कर रहा है 0 से पाई बाय 4 में, इन अदर वर्ड ये दिया हुआ है, तो x बाय 2 कहां लाई करेगा, एंगल यहां x बाय 2 है, तो 2 से डिवाइड कर दिया थ्रू आउट, 2 से डिवाइड करा, दैट इज ये एंगल लाई कर गया फर्स्ट क्वाड्रेंट में 0 से पाई बाय 8, और याद रखिए 0 से पाई बाय 8 के बीच में कॉस की वैल्यूज ग्रेटर होती हैं साइन से, दैट इज कॉस एक्स बाय 2 माइनस साइन एक्स बाय 2 पॉजिटिव है. ये पॉजिटिव है का मतलब क्या हो गया, इसीलिए मैं अगर यहां पर मॉड से ये डायरेक्ट भी लिख देता, इट डजंट अफेक्टेड माय आंसर. बट हां, अगर एक्स मेरे पास मान लो पाई से लेकर 3 पाई बाय 2 में दिया होता, सिचुएशन कुड हैव बीन डिफरेंट. यहां प्लस की जगह क्या हो सकता था, साइन ग्रेटर हो जाता कॉस से. That one can visualize using their graphs actually. Sine का graph कैसे जाता है in interval में, cos का graph कैसा जाएगा and all that. So that conceptual understanding is very very important. But this is a rare situation जो board में concept based इस तरह का दे दिया जाए. तो जो मैंने आपको यहाँ red color से समझाया है, बोर्ड में इसकी जरूरत नहीं थी, एटलीस्ट फॉर दिस क्वेश्चन. बट लेटर वी विल टेक वन क्वेश्चन जहां दिस इज इंपॉर्टेंट, प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट. Any question to be asked here? Check this out. Prove that tan inverse of this expression ye hai pi by 4 minus half of cos inverse x. 1 प्लस एक्स या 1 माइनस एक्स टाइप के एक्सप्रेशन में आपको एक क्लियर हिंट दिया था टेबुलर फॉर्म में, पुट एक्स को कॉस 2 थीटा. तो लेट मी कंसीडर एलएचएस
और फर्स्ट स्टेप ही ये सबसे इम्पोर्टेंट है। आप कॉस थीटा भी ले सकते थे। आई एम अवॉइडिंग दी हाफ एंगल, इसीलिए मैंने ऐसा किया है। वट विल हैपन टू वाई, इसको एल एच एस है, इसको चलो मैं एक वाई कह के चल लेता हूं, तो वाई कितना हो गया मेरा एल एच एस? टैन इनवर्स रिप्लेस द वैल्यू ऑफ एक्स। एंड देन अप्लाई दी डायरेक्ट फॉर्मूलाज, वन प्लस कॉस टू थीटा होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा। इट रिक्वायर क्लास 11th का बेसिक ट्रिगो। अगेन कंसेप्चुअली तो क्या होगा, रूट ऑफ कॉस स्क्वायर थीटा एक्चुअल में मॉड ऑफ कॉस थीटा होना चाहिए और ये होना चाहिए मॉड साइन थीटा, बट एज नो इंटरवल इज ऑल्सो मेंशन और अदरवाइज ऑल्सो हम इसे नहीं भी सोचे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर से क्या आ गया, फर्स्ट टर्म रूट टू कॉस थीटा माइनस रूट टू साइन थीटा, मैं स्क्वायर रूट ले रहा हूं। सो दैट ये कितना आ गया, रूट टू कॉमन करके कैंसल। और अब अगर आप ध्यान से देखें, हम इस एक्सप्रेशन को 11th में कर चुके हैं, डिवाइडिंग बाय कॉस थीटा कर दिया न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को, इट विल गिव मी वन माइनस टेन अपॉन वन प्लस टेन, विच कैन इजीली बी रिटर्न एज टेन पाई बाय फोर माइनस थीटा। टेन ए माइनस बी का एक्सप्रेशन बन गया था, लॉजिकल कैंसिलेशन, और थीटा की वैल्यू ये निकाल चुके थे हम, हाफ कॉस इनवर्स एक्स, विच इज नथिंग बट आवर आर एच एस, हेंस प्रूफ। एनी डाउट टू एनी वन? अब 11th के जो फॉर्मूलाज हैं वो आपको याद रखने हैं, कब कैसे अप्लाई करना है वो विद प्रैक्टिस ही क्लियर होगा। और यूजुअली ये तीन चार फॉर्मूलाज हैं, वन प्लस कॉस एक्स, वन माइनस कॉस एक्स टाइप्स, जो जनरली यूज होंगे। I assume it is clear to all of you. Check out this question. Already a student in your class has asked this question, तो मैंने इसका solution वैसे WhatsApp group पर भेज दिया था। सिर्फ मैं hint की बात करूंगा, look at the question carefully and compare with the last question. Expression is very much similar. यहां x था और यहां x square है,
बाकी अगर आप आंसर को ध्यान से देखें तो ऑलमोस्ट सिमिलर रहे हैं। सो देयर इज अ क्लियर हिंट, पुट क्या सब्स्टिट्यूशन करें? एक्स स्क्वायर को कॉस 2 थीटा, जैसे पिछले में एक्स को देखकर करा था, यहां एक्स स्क्वायर को कॉस 2 थीटा। समटाइम्स आई हैव ऑब्जर्व स्टूडेंट स्टार्ट विद दिस, पहला ही स्टेप अगर ये कर दिया इट विल नॉट बी सॉल्व। तो इससे 2 थीटा चलो आ गया इसके इक्वल। चेक इट आउट, अ वेरी सिमिलर टर्म रिजेंबल भी कर रही है। और अब हम इस एक्सप्रेशन को जब कंसिडर करते हैं, आई विल गेट अ वेरी वेरी सिमिलर एक्सप्रेशन एज वी हैड इन द लास्ट क्वेश्चन। बस एक्स स्क्वायर की जगह मैंने ये रखा है कॉस 2 थीटा। क्विकली मैं इसे लिख देता हूं, ये कॉस थीटा देगा सॉल्व करने के बाद, और ये दे देगा साइन थीटा, एंड सिमिलरली कॉस थीटा माइनस साइन थीटा, डिवाइडिंग बाय कॉस थीटा किया, कन्वर्ट इनटू दी फॉर्मूला ऑफ टैन, टैन ए प्लस बी, रिप्लेस द वैल्यू ऑफ थीटा बाय हाफ कॉस इनवर्स एक्स स्क्वायर, हेंस प्रूफ। चेक आउट दिस क्वेश्चन, कंसिडर एल एच एस एंड इट्स अ सिंपल ऑब्जर्वेशन, कॉट इनवर्स एक्स इज एक्चुअली गिवन बाय टैन इनवर्स 1/x। तो बस फर्स्ट टर्म क्या बन गई, टैन इनवर्स ए माइनस बी अपॉन ए बी प्लस 1 है, मैं उसे 1+ AB लिख सकता हूं। सिमिलरली सेकेंड टर्म क्या बनेगा, टैन इनवर्स बी माइनस सी अपॉन 1+BC, एंड थर्ड टर्म विल बिकम टैन इनवर्स सी माइनस ए अपॉन 1+CA और AC। इट नाउ रिक्वायर अ सिंपल अंडरस्टैंडिंग। आप फर्स्ट टर्म को अगर ध्यान से देखें तो दिस इज नथिंग बट टैन इनवर्स ए माइनस टैन इनवर्स बी। सोच के देखिए, रिवर्स में फॉर्मूला यही है। सेकेंड टर्म इज एक्चुअली टैन इनवर्स बी माइनस टैन इनवर्स सी, एंड थर्ड टर्म इज एक्चुअली टैन इनवर्स सी माइनस टैन इनवर्स ए। नोट केयरफुली, टैन इनवर्स ए विल गेट कैंसल्ड, टैन इनवर्स बी कैंसल, टैन इनवर्स सी कैंसल, एंड दिस इज इक्वल टू 0, हेंस प्रूफ।
सो वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट अगेन सिमिलर क्वेश्चन हॉट्स में जब बोर्ड में दिया था, ए बी सी के ऊपर कंडीशंस दे दी गई थी, तब वहां कुछ और लॉजिकली थोड़ा सा एक्स्ट्रा सोचना था, तो वी विल नॉट गो मच इन द डिटेल्स ऑफ सच कॉम्प्लिकेशंस। Check out this question. Important thing, ये tan inverse नहीं है, बाहर tan है. Very first observation. And second observation could be दोनों में एक्सप्रेशन में ये टर्म सिमिलर, सो हाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट, लेट दिस इज इक्वल टू एक्स, व्हाट विल हैपन, कॉस इनवर्स ए बाय बी इससे बन जाएगा 2x, और कॉस 2x इज एक्चुअली ए बाय बी। नेक्स्ट कंसिडर एल एच एस, और एल एच एस में अगर अब आप ध्यान से नोट करें व्हाट विल हैपन, ये टर्म हमने एक्स माना था, एंड सिमिलरली दिस इज ऑल्सो एक्स, दिस बिकम्स अ डायरेक्ट फॉर्मूला ऑफ टैन ए प्लस बी एंड टैन ए माइनस बी, तो टैन ए प्लस बी क्या हो गया, टैन ए प्लस टैन बी अपॉन वन माइनस टैन ए टैन बी। सिमिलरली सेकेंड ये क्या बनेगा, टेन ए माइनस टेन बी अपॉन वन प्लस टेन ए टेन बी। चेक करो, ये मैंने क्लास 11th का एक तरह से क्वेश्चन बना दिया है, और अब टेन पाई बाय फोर को वन रख दिया, वन प्लस टेन एक्स अपॉन वन माइनस टेन एक्स, वन माइनस टेन एक्स अपॉन वन प्लस टेन एक्स। इफ यू हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग, तो आप चाहते तो ये वाला स्टेप अगर नहीं भी लिखते, ये डायरेक्ट लिख सकते हैं, दैट इज वैलिड एंड अलाउड इन द एग्जामिनेशन ऑल्सो। बस अब यहां एलसीएम लिया, वन माइनस टेन एक्स इंटू वन प्लस टेन एक्स, और ऊपर अगर आप ध्यान से देखें वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर प्लस वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर आ जाएगा। ओपन द ब्रैकेट एंड सिंप्लीफाई, दिस वुड बिकम आफ्टर सिंप्लीफिकेशन दिस, और नीचे अगर आप ध्यान से देखें वो ये बन चुका था। आई कैन राइट दिस एज, इस स्टेप को आप बहुत ध्यान से देखना क्या कर रहा हूं, ये वन प्लस टेन स्क्वायर एक्स नीचे ले आया, देयर इज अ रीजन, नोट केयरफुली, दिस रिजेंबल्स विद अ डायरेक्ट फॉर्मूला ऑफ कॉस 2x, क्लास 11th में किया हुआ है, और कॉस 2x कितना था ये हम निकाल चुके थे, ए बाई बी
सो दैट ये ऊपर आकर बी बाय ए, एंड यही तो आपको प्रूफ करना था, विच इज इक्वल टू आर एच एस। एनी डाउट टू एनी वन? कंसिडर दिस क्वेश्चन। If y is cot inverse of root cos x minus tan inverse of root cos x, you have to prove this result. Check it out. एक तो हम इस cot inverse को pi by 2 minus tan inverse लिख सकते हैं, तो ये मैंने सिर्फ इसे चेंज करा है। कैसे? विच फॉर्मूला? टैन इनवर्स एक्स प्लस कॉट इनवर्स एक्स होता है पाई बाय टू, तो कॉट इनवर्स क्या हो जाएगा? पाई बाय टू माइनस टैन इनवर्स एक्स। और सेकेंड वाली टर्म एज इट इज लिख देता हूं, सो दैट वाई आ गया पाई बाय टू माइनस, ये दोनों लाइक टर्म आ गई हैं, और व्हेन दिस इज सिंप्लीफाइड टू टैन इनवर्स ऑफ रूट ऑफ कॉस एक्स कितना आ गया? पाई बाय टू माइनस वाई। देखिए ध्यान से, नाउ इट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप ऑफ द क्वेश्चन। टू टैन इनवर्स एक्स के तीन फॉर्मूलाज मैंने बताए हैं, साइन इनवर्स की टर्म में, कॉस इनवर्स की टर्म में, एंड टैन इनवर्स की टर्म। तो जब तक ये याद नहीं है हम आगे नहीं कुछ कर पाएंगे। तो ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज है। नोट केयरफुली विच फॉर्मूला आई शुड अप्लाई, तीनों में से कौन सा फॉर्मूला हमें लगाना चाहिए। क्वेश्चन इन्वॉल्व यहां टैन इनवर्स के अंदर स्क्वायर रूट, मुझे स्क्वायर रूट नहीं चाहिए अपने आंसर में। स्क्वायर रूट सिर्फ और सिर्फ इस फॉर्मूले से हट सकता है, क्योंकि यहां इस वैल्यू का स्क्वायर हो रहा है, इसीलिए मैं ये वाला फॉर्मूला लगाता हूं। तो ये क्या दे देगा? कॉस इनवर्स 1 माइनस एक्स स्क्वायर, मतलब ये आ जाएगा, अपॉन 1 प्लस एक्स का होल स्क्वायर, और ये कॉस अब आर एच एस में ले आऊंगा, और ये बचेगा 1 माइनस कॉस एक्स अपॉन 1 प्लस कॉस एक्स एज कॉस पाई बाय टू माइनस वाई, ये नीचे कॉस एक्स ही आएगा यहां पर, विच इज अ सिंपल फॉर्मूला। ऊपर आ गया 2 साइन स्क्वायर एक्स बाय टू, नीचे आ गया 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय टू, एंड कॉस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, 2 से 2 कैंसल, साइन वाई
और साइंस अपॉन कॉस दे देगा टैन स्क्वायर, हेंस प्रूफ। सो ये टेक्निक बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें अगर ये आपने स्टेप अप्लाई नहीं किए या लॉजिक लगाया देन यू मे स्टक समवेयर। सो दिस ऑल फॉर टुडे, एंड एज आई मेंशन, अगर कंडीशन बदल जाती है तब हो सकता है यहाँ रूट का कुछ फर्क पड़े। लाइकवाइज ये बोर्ड में जब क्वेश्चन आया था एक्स इज इन द थर्ड क्वाड्रेंट, स्पेसिफिकली ट्राई आउट दिस क्वेश्चन इन योर होमवर्क, क्योंकि अगर आप क्वाड्रेंट को ध्यान नहीं रखेंगे तो पॉसिबली आपका आंसर मैच नहीं करेगा। व्हाट इज रिक्वायर्ड, थिंक दैट इन योर होमवर्क। दैट्स ऑल फॉर टुडे, यू कैन लीव द क्लास नाउ। थैंक यू एंड हैव अ गुड डे।